अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मार्केट जा रहे हो, लगे हाथ मेरे लिए भी कुछ ला दो। तो लगे हाथ को कैसे बोलेंगे आप? लगे हाथ को दो है हमारे पास एक्सप्रेशंस की, वाइल यू आर एट इट और माइट एज वेल। जैसे मार्केट जा रहे हो, आर यू गोइंग टू द मार्केट, मेरे लिए भी कुछ ला दो। माइट एज वेल गेट समथिंग फॉर मी। कमरा साफ़ कर रहे हो, यू आर क्लीनिंग द रूम, मेरा कबर्ड भी साफ़ कर दो। वाइल यू आर एट इट क्लीन माई कबर्ड या डस्ट माई कबर्ड। तीसरा है आर यू कुकिंग फूड, क्या तुम खाना बना रहे हो? माइट एज वेल मेक अ कप ऑफ टी फॉर मी, लगे यार मेरे लिए एक कप चाय भी बना दो। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।